अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, ये है जागवार 87 मॉडल। ये गाड़ी हमारे पास अभी टो होके आई हुई है। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, तो हमारे कपिल के दोस्त की गाड़ी है ये। तो बोला कि वो बस स्टार्ट करना है, स्टार्ट करके देना है। अभी हम चेक करेंगे कि क्या नादिम इंता सदीक पर यल्ला शक्ल। हमारा कफिल बोला स्टार्ट करने के लिए, हम तो इंजन में ही आग लगा दिए। वो बखा